ऑटो एक्सट्रीम पे स्वागत है दोस्तों। वैगनआर K10 इंजन है और इंजन मिसिंग का प्रॉब्लम है। अभी आपको मैं दिखाता हूँ। गाड़ी स्टार्ट करते हैं और चेक इंजन लाइट भी जल रहा है दोस्तों, लेकिन आज बिना स्कैनर के मतलब OBD के हम ऐसे सोल्व करेंगे। इंजन मिसिंग है और आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा वाइब्रेशन ले रहा है इंजन। मतलब पूरा मिसिंग चल रहा है दोस्तों। वैसे कैमरे में थोड़ा बहुत मिसिंग स्किप होता है, प्रॉपर मिसिंग नहीं है। आँख से सामने देखेंगे तो ज़्यादा मिसिंग है गाड़ी में, कैमरे में थोड़ा कवर नहीं होता है। तो अभी दोस्तों स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। सबसे पहले मिसिंग के लिए दोस्तों तीनों इग्निशन कोयल और उसके बाद दोस्तों स्पार्क प्लग। ठीक है, अभी अब देख सकते हैं मिसिंग। अभी दोस्तों ऊपर का एयर फिल्टर रिमूव करके इग्निशन कोयल चेक करेंगे पहले स्टेप में ही। दोस्तों मिसिंग के लिए बहुत सारी चीज़ है, लेकिन स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। यहाँ पे साइलेंसर पे आप उसका देख सकते हैं आवाज़ भी कितना मिसिंग चल रहा है वो। अभी दोस्तों एयर फिल्टर रिमूव कर लिया है और गाड़ी स्टार्ट है, आप देख सकते हैं। और स्टेप बाय स्टेप जो इग्निशन कोयल है 3 रहता है, उसका सॉकेट निकाल के आप देख सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों ज़्यादा फर्क पड़ रहा है, मतलब वो कोयल चालू है इग्निशन कोयल, ठीक है। और उसका स्पार्क प्लग भी सही काम कर रहा है। मतलब अभी फिर से गाड़ी स्टार्ट किया और आप देख सकते हैं। अभी दूसरा सॉकेट निकालेंगे। यहाँ पे दोस्तों इंजन में बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ा, आप देख सकते हैं वैसा ही चल रहा है जैसा सॉकेट लगा था तब चल रहा था। मतलब दोस्तों ये इग्निशन कोयल बंद है या फिर उसका स्पार्क प्लग, ठीक है। और ये पहले नंबर का कोयल तो थोड़े दिन पहले ही कस्टमर ने डलवाया है और बाकी 2 कोयल अभी चेंज नहीं किया था। अभी तीसरे नंबर पे भी आप देख सकते हैं काम कर रहा है। सॉकेट निकालने पे मिसिंग भी ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो 1 और 3 काम कर रहे हैं दोस्तों। ये बीच वाला है 2 नंबर, वो बिल्कुल काम नहीं कर रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो अभी दोस्तों उसका इग्निशन कोयल बाहर निकाल के चेक करेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ। अभी दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने वैसे 10 mm का बोल्ट रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वो कोयल पूरा फट चुका है दोस्तों। उसकी वजह से यहाँ से पावर लीक करेगा और मिसिंग हो जाएगा, पूरा मिसिंग गाड़ी चल। तो अभी दोस्तों नया इग्निशन कोयल डाल देंगे। वैसे वीडियो लंबा नहीं करना है। स्पार्क प्लग हमने तीनों चेक कर लिया है, सही है, ठीक है। और कस्टमर का कंसर्न है कि दोनों कोयल साथ में, अब पुराना हो चुका है इसलिए साथ में ही बदलेंगे, क्योंकि थोड़े दिन बाद और तीसरा ख़राब हो जाए और फिर दिक्कत आ जाए। तो अभी दोस्तों हम दोनों इग्निशन कोयल नया डाल देंगे ओरिजिनल। और स्पार्क प्लग तो हमने चेक कर लिया है, बिल्कुल सही है। तो तीनों कोयल डाल के चालू करके आपको दिखाता हूँ। तो अभी दोस्तों कंप्लीट स्टार्टिंग हो गया है और बिल्कुल भी मिसिंग नहीं चल रहा है, आप देख सकते हैं। प्रॉब्लम एक ही कोयल में था 2 नंबर पे, लेकिन साथ में दोनों कोयल हमने चेंज कर दिया है, ठीक है। चलिए थैंक यू दोस्तों। वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे है नए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू।